नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप लोगों को मेरा एक नया वीडियो में। अभी मैं जा रहा हूं एक जगह में। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, ये एक टायर खुलने वाला जुगाड़ है और इसका बीसों बीस जो डंडा है वो ख़राब हो गया था। उसको बनाने के लिए दिया है एक वेल्डिंग का दुकान में। अभी जाना पड़ेगा उस दुकान में। ठीक करने के लिए टाइम हो गया है, काफ़ी टाइम हुआ है। बनाने के लिए दिया था, वो बैन हो गया था। अभी हम दोनों जा रहा है उस दुकान में वेल्डिंग करने। साथ में ये जाएगा, बासु है इसका नाम, और ये विकास है। बासु जाएगा मेरे साथ, वो लाने के लिए जाएगा। तो जाकर देखते हैं वो ठीक हुआ कि नहीं हुआ है। तो दोस्तों, हम जाएंगे उस बाइक में। वो जो बाइक दिखा है ग्लैमर का, वो बासु चलाएगा अभी। चलो बासु, तो तब तक आप मेरे वीडियो में बने रहिए, देखते हैं जाकर। छवि तो देखिए ना, ऑन हुआ कि नहीं। अभी जा रहा है मामा। ये पुलिस वाला जा रहा है, कहाँ जा रहा है चेक करने के लिए। चेकिंग है शायद कहाँ पर। अभी हम जा रहे हैं दोस्तों, देखिए। अब रुकिए ज़रा, हम आ रहा है। ये वेल्डिंग का जो वो पहिए खुलने वाला है, वो जुगाड़ ख़राब हो गया है। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो में। ये देखिए दोस्तों, कितना सुंदर नज़ारा है। बस ज़रा धीरे धीरे चलाओ यार। ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा खूबसूरत नज़ारा है। और ये साइड में पूरा बागान है। और अभी दोस्तों हम पहुंच गए हैं मनोज पांडव का दुकान में। ये देखिए मनोज पांडव, हो गया मनोज, हो गया। ये देखिए दोस्तों, बहुत सुंदर बना दिया है ये देखिए। इसमें बैन हो गया था दोस्तों, ये देखो बैन हो गया था। और इसमें ये पुराने में था, अभी ये नया लगाया है। ये देखिए दोस्तों, कितना सुंदर हो गया है। नতুन छेंदा बना दिया है। और ये काम लग रहा है। देखिए ये पावर टिलर का बेलसा है, इसमें वेल्डिंग किया जा रहा है। ये देखिए, इसका नाम सूरज है और ये मनोज पांडव है, इस दुकान का मालिक ही है ये। ओनर लगे सूरज। क्या है? ओनर लगे कटप्पा। सूरज ओनर लगे, कटप्पा है सूरज। ये देखिए दोस्तों, अभी सीधा करो ना। ये देखिए दोस्तों, कितना बैन हुआ था। हो जाएगा। अरे तो देखिए दोस्तों, ये हो गया है, ये बना दे है, वेल्डिंग कर दिया है। और इसमें देखो ये भी हो गया है, बेलसा हो गया है। तो अभी दोस्तों हम अपना दुकान जा रहा है, तो आप बनते रहिए वीडियो में। ये देखिए दोस्तों, हम सामान को ले आया है अभी। अभी ले आया है। बासु लगाओ, फिटिंग करो। नहीं खुला है क्या? खुल जाएगा। इधर में फास्ट लगा लो ना। वो गिरा पड़ा हुआ है। दो ठो वैसा दो ठो दो।
मेरे को मुझे तो वैसा लगा। हाँ थोड़ा हाँ हो गया। लग रहा है क्या हो गया? हाँ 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 हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा। इधर में देखिए ना, लगा के देखो। ऐसे लग हाँ ऐसे लगता है। हाँ ये वाशर लगाने से नहीं होगा। इसको इसे लगाना पड़ेगा। ऐसे ही लगाना पड़ेगा। हाँ अभी हो गया है, ये हो गया। तो देखा दोस्तों अभी कैसे फिटिंग हो गया है, अभी ये देखिए। तो आज का वीडियो इतना ही था। आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल का शेयर कीजिए।